अबे साले गरीबों, ये लो तुम्हारी सैलरी। मजा आ गया, आज सैलरी मिलेगी। ये ले चंदू, तेरी सैलरी 2 लाख रुपए। ये लो मैडम, आपका कमीशन 1.5 लाख रुपए। ये रुपए आप ही रखो। ये लो छगन, तुम्हारी सैलरी 5 लाख रुपए। हेलो मैडम, आपका कमीशन 3 लाख रुपए। वह छगन, तुमने तो आज मौज कर दी मेरी। अबे साले गरीब यूट्यूबर, तेरे वीडियो को कोई भी लाइक सब्सक्राइब नहीं करता तो तू बेफालतू में तो वीडियो क्यों बनाती हो? यह पकड़ा तेरी सैलरी 1.5 लाख रुपए। थैंक यू सो मच मैडम, इन पैसों में मेरी माँ का इलाज करूंगी। चुपचाप मेरा कमीशन दे तुझे कोई सपोर्ट नहीं करता साली? और देखना कोई भी तेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करेगा। बड़ी मैडम आ गई। यह बहुत अच्छे लोग हैं। यह लोग गरीब यूट्यूबर को हमेशा सपोर्ट करते हैं, तो ये इस वीडियो को लाइक भी करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे।